क्या आपने कभी सोचा है कि मासूम दिखने वाला तोता कितना खतरनाक हो सकता है? तोते की याददाश्त इंसानों से भी तेज होती है। ये सालों पुरानी बातें याद रख सकते हैं। कुछ प्रजातियां इतनी तेज होती हैं कि इंसानी आवाज की हूबहू नकल कर सकती हैं। कभी कभी धोखा तक दे देती हैं। इनकी चोंच इतनी मजबूत होती है कि आसानी से लकड़ी या प्लास्टिक तोड़ दें। और अगर ये गुस्से में आ जाएं, तो इंसान को काट कर गहरा जख्म दे सकते हैं। तो अगली बार तोते को देखो तो उसे हल्के में मत लेना। ये नन्हा सा पक्षी सच में खतरे की घंटी हो सकता है।